हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ सौराव इस्तार से बताते हैं ताकि आप इसका सेवन करते समय नए हिच्च कि चाएं पाचन किर्या को स्वस्त रखने में करता है मदद एक सोध के अनुसार वीट ग्रास जूस में पोसक तत्वों के साथ साथ कई ऐसी रासाइनिक योगिक भी मुझूद होते हैं जो पाचन किर्या में बाधा डालने वाले सुक्सम जीवों को खतम करने का काम करती है और इससे पाचन किर्या में सुधार हो सकता है इसके अलावा ये गेश्ट्रो, इंडेश्टाइलन, डिस ओर्डर, जैसे, इर्रीटेवल, बाउन, सिंग्ड्रोम से भी राहत प्रदान करता है इस आधार पर कहा जा सकता है कि वीट ग्रास का जूस पाचन किर्या के लिए बेहत फाइदिमन होता है खराब कोलेश्टोल के इस्तर को कम करने में हैं प्रवाबी खराब कोलेश्टोल हिर्दे रोगों का कारण बन सकता है इसलिए इसके इस्तर को कम रखना जरूरी है बैपसाइट पर प्रिकासित एक सोध में इस बात का जिकर मिलता है कि वीट ग्रास के जूस में मुझूद हाइपो, लिपी, डेमिक, प्रभाव, रक्त लिपिड का इस्तर संतुलित करके खराब कोलिस्टॉल और ट्राइगिली सराइड्स का इस्तर कम कर सकते हैं इसलिए अगर आपको हाई कोलिस्टॉल की समस्या है तो डोक्टरी सला के बाद अपनी डाइट में वीट ग्रास के जूस को जरूर सामिल करें 3. सूजन को कम करने में मददगार अगर किसी करनवस आपके सरीर के किसी हिससे में सूजन आ गई है तो इसे ठीक करने के लिए भी बीट ग्रास के जूस का सेवन करना लावदायक साबित हो सकता है एक सोध के मुताविक बीट ग्रास में एंटी इंफलेमेटरी गुन वीप पाया जाता है यह सूजन की समस्चे को दूर करने में काफी मदद कर सकता है इसलिए सूजन आने पर आप बीट ग्रास के जूस को भी अपनी डाइट में सामिल कर सकते हैं अगर आप बड़ते बजन को नियंतित करने में हैं सहायक अगर आप बड़ते बजन को नियंतित करना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपने डाइट में बीड ग्रास के जूस को भी सामिल कर सकते हैं एक सोध में यह बात साफ हो चुकी है कि बजन को नियंतित करने में बीड ग्रास के जूस में मौझूद एंटी आक्सिडेंट और पाली फेनोल्स नामक गुण एहम भूमिका अदा करते हैं इसके अलावा बीड ग्रास के जूस में केलोरी की मातरा भी बहुत कम होती है इसलिए इससे केलोरी नियंतरण में रहती है और बजन नहीं बढ़ता है तो दोस्तो ये थी वीड ग्रास के जूस से मिलने वाले सारे रिक फायदे ये फायदे आपको कैसे लगे नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताना और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो तक के लिए अपना खैल लखें जैहिन जैबारत